मेरे भाई इस वीडियो में देखिएगा, अगर आप दीवार में स्क्रू डालते हैं और वो नहीं टिकता, इस तरीके से बाहर निकल जाता है और आप फिर छेद करके इस टूल के द्वारा फिर अंदर स्क्रू डालते हैं मेरे भाई, फिर भी वो बाहर निकल जाता है, तो मैं वीडियो में जो तरीका बता रहा हूँ उसको सीखना। आप एक पेन लेना है आपको प्लास्टिक का, उसको थोड़ा पिघला कर इस तरीके से छेद में डालना है और आपको फिर इसके अंदर भाई स्क्रू डालना है। देखिए इस तरीके से आपका भाई स्क्रू कभी भी दीवार से बाहर नहीं निकलेगा। देखिए